वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो माय नेम इज़ रान्या। सो अभी बहुत तेज़ बारिश हो रही है बाहर। तो मैं छत पे गई थी तो बहुत तेज़ बारिश हो रही है तो नीचे आ गए थे कि भीग ना जाए हम लोग। तो अभी मेरी दीदी भी गई थी मेरे साथ छत पे। द वेदर इज़ सो गुड टुडे। सो गाइस आप लोग को भी मज़ा आ जाएगा अपनी छत। मेरे यहाँ तो बहुत तेज़ बारिश हो रही है। मुझे नहीं पता अब क्या हो रही होगी कि नहीं। अगर हो रही है तो बहुत अच्छा है क्योंकि मुझे रेनी सीजन बहुत पसंद है। और जब भी रेन होती है मैं नहाती हूँ, लेकिन शाम के वक्त होती है तो नहीं नहाती हूँ क्योंकि ठंड लग सकती है ना, क्योंकि ठंडा भी पानी होता है। और अभी मैं कभी कभार नहा लेती हूँ ऐसे करके जब मन करता है। ज़्यादा नहीं नहाती हूँ, थोड़ा बहुत नहा लेती हूँ तो मन करता है। तो ये वायर है थोड़ा सा, ये मैं अपना कैमरा सेट कर दूँ लेती हूँ। सो गाइस मैं खिड़की के पास हुई तो बहुत हैवी रेन हो रही है बाहर। उश सोचा था आज खेलने जाऊँगी, मैं कभी कभी बाहर खेलती हूँ। हाँ सोचा था आज खेलने जाऊँगी क्योंकि कल मैंने थोड़ा बहुत ही खेला था। सो हो ही नहीं पाएगा तो खेलना बाहर में। बाहर गए थे, जाना बारिश हो गई। गाइस आप लोग सुन सकते हैं कितनी तेज़ बारिश हो रही है। इट इज़ रेनिंग सो हैवी। गाइस आप लोग देख ही सकते हो कितनी तेज़ बारिश हो रही है। ये देखो, आपने देखा मेरा हाथ गीला हो गया। ये बारिश उड़ रही है, मेरा हाथ गीला हो चुका है और फ़ोन का कैमरे में भी थोड़ा बहुत पानी आ चुका है। मैं इसको साफ़ कर दूँ पीछे वाले कैमरे में। तो कल मैं अपना डेली रूटीन लाऊंगी। कल मैं अपने डेली रूटीन की वीडियो बनाऊंगी क्योंकि अब वीडियोस में ऐसे कोई भी टॉपिक में बना देती हूँ, लेकिन डेली रूटीन ऐसे सब कुछ बनाती रहूँगी मैं वीडियोस रोज़। तो मैंने शॉर्ट वीडियोस भी बनाई है बहुत सारी, आप लोग देख सकते हैं जाके, ठीक है। तो गाइस देखिए आवाज़ कितनी तेज़ आ रही है बारिश की। ओ वाओ इट्स रेनिंग टू। स्पीड में नीचे चलते हैं शेड के पास तक। मेरे ऊपर ही ना पानी आता है cause it is raining so तेज। So too hard to stay over here. Guys ये देखिए मौसम बड़ा तगड़ा हो चुका है। देखिए कितनी तेज बारिश हो रही है। अरे मेरे को भी टूट रहा है। ये देखो गाइस मैं शेड लगा तो उसके नीचे से ऐसे घूम के चला जाता है। सो नीचे ऐसे पूरा मतलब कभी कभी होता है कि बारिश होती है तो वहाँ शेड के मतलब अंदर नहीं आता। आज इतनी तेज बारिश हुई है तो पूरा शेड के अंदर आ गया है। हम लोग वहाँ पे स्कूटी नहीं ज़्यादातर वहीं खरीदती हैं। तो वहीं पे पानी आगे मैं ऊपर आ जाती हूँ तो थक गई हूँ ऐसे भी ऊपर नीचे कर करके। तो अंदर चलते हैं। सो मैं यहाँ बैठ जाती हूँ चेयर पे, मतलब सोफे पे। सोफा अभी तो काम के लिए अंदर रख दिया है। तो गाइस तो अभी मिलती हूँ आपको थोड़ी देर बाद, तब तक के लिए पाए। सो गाइस अभी हो गया जो काम मुझे करना था। सो क्या उस दिन मेरे साथ क्या हुआ, मैं हैंड वॉश करके मतलब क्या हुआ वो मैं आपको आज बताऊँगी, ऐसे एकदम बता नहीं पाऊँगी। सो क्या बातें करूँ, कुछ ही नहीं बातें करने को नहीं। तो मैं फिर से जरा अपनी बालकनी के पास चलती हूँ। ओह शिट गाइस आवाज़ सुन रहे हो आप लोग कितनी दो और ये बारिश मुझे तो बड़ा अच्छा लगता है। भर जाता है हमारे यहाँ पे, तो क्या करते हैं हम लोग, क्या भर जाता है पानी तो तो गाइस बारिश हो रही है। आप लोग को भी रेनी सीजन पसंद है? प्लीज़ कमेंट डाउन मी। सो अब मैं फिर जाती हूँ, तभी टेक केयर, बाय बाय एंड प्लीज़ डोंट forget to like this video
please share, like and comment, and don't forget to subscribe my channel. Take care and bye bye.